नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी के सामने फिर एक बार उपस्थित हूँ एक नई और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, सर्दियाँ बढ़ते ही अस्थमा के रोगों की प्रॉब्लम भी बढ़ जाती हैं। बड़े बूढ़ों को दमे के रोग होते हैं जिनसे वो सांस नहीं ले पाते और कई बार ये बीमारी गंभीर रूप ले लेती है। तो दोस्तों, आज हम बताएंगे कि अस्थमा क्या होता है, क्यों होता है और इसके कौन कौन से घरेलू उपचार हैं जिनको करके आप अपने अस्थमा को दूर कर सकते हैं। पहले हम आपको बता दें कि अस्थमा होता क्या है। सांस लेने में दिक्कत या कठिनाई महसूस होने को श्वास रोग कहते हैं। इस रोग की अवस्था में रोगी को सांस बाहर छोड़ते समय जोर लगाना पड़ता है। इस रोग में कभी कभी श्वास क्रिया चलते चलते अचानक रुक जाती है, जिससे श्वास रोधक या दम घुटना कहते हैं। श्वास रोग और दमा रोग दोनों अलग अलग होते हैं। फेफड़ों की नालियों की छोटी छोटी तंतुओं पेशियों में जब अकड़न युक्त संकोचन उत्पन्न होता है तो फेफड़ा सांस द्वारा लिए गए वायु श्वास को पूरी अंदर पचा नहीं पाता, जिस रोगी को पूरा श्वास खींचे बिना ही श्वास छोड़ने मजबूर हो जाता है। इसी स्थिति को दमा या श्वास रोग कहते हैं। आज के समय में दमा अस्थमा तेजी से स्त्री पुरुषों और बच्चों को अपना शिकार बना रहा है। ये रोग धुआं, धूल, दूषित गैस आदि जब लोगों के शरीर में पहुँचती है तो ये शरीर के फेफड़ों को सबसे अधिक हानि पहुँचाती है। प्रदूषित वातावरण में अधिक रहने से श्वास रोग अस्थमा की उत्पत्ति होती है। जिनको श्वास रोग, दमे का रोग या जिसे हम कहें अस्थमा होता है, उनको भोजन में कुछ परहेज करने चाहिए। दमे से पीड़ित रोगी को एक बार में भरपेट भोजन नहीं करना चाहिए। पीड़ित रोगी को प्रतिदिन सुबह शाम बकरी का दूध पीना चाहिए। खुली धूप में कभी नहीं बैठना चाहिए। रोगी के लिए धूप के पास वाले छायादार स्थान में बैठना लाभकारी होता है। रोगी को मन शांत रखना चाहिए और किसी भी प्रकार की चिंता, तनाव, क्रोध और उत्तेजना से बचना चाहिए। रोगी की छाती पर प्रतिदिन सुबह सूर्य की किरण डालनी चाहिए, जिससे उसे बहुत आराम मिलेगा। अब हम आपको कुछ घरेलू उपचार बता रहे हैं जिससे आप अस्थमा को पूरी तरह से ख़त्म कर पाएंगे। उसमें है पहला है सुहागा। भुना हुआ सुहागा लगभग 75 ग्राम और शहद 100 ग्राम को मिलाकर रख लें और रात को सोते समय 1 चम्मच की मात्रा में चाटें। इससे श्वास रोग, जिसे हम दमा कहते हैं, बहुत लाभ मिलता है। उसमें सुहागे का फूला और मुलेठी को अलग अलग कूट कर पीस कर बारीक चूर्ण बना लें और फिर इस दोनों औषधि को बराबर मात्रा में मिलाकर किसी शीशी में सुरक्षित कर लें और इस चूर्ण को 1 ग्राम की मात्रा में दिन में 2 से 3 बार शहद के साथ चाटने से या गर्म जल के साथ सेवन करने से दमा ठीक होता है। इससे खांसी व जुकाम भी नष्ट हो जाता है। बच्चे को दमा रोग में यह चूर्ण लगभग 1 ग्राम या चौथाई भाग ही मात्रा में देना चाहिए। इस औषधि को सेवन करते समय दही, केला, चावल और ठंडे पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए। दूसरा है अंडूसा, जिसे हम वसा बोलते हैं। अंडूसा का रस लगभग आधा ग्राम और आधा ग्राम शहद के साथ सुबह शाम भोजन के साथ सेवन करने में दमा रोग शांत होता है। अंडूसा के सूखे पत्ते व काले धतूरे के सूखे पत्ते को मिलाकर चूर्ण बना लें। इसका धूम्रपान से भी लाभ मिलता है। इससे जीर्ण श्वास, पुराना दमा रोग को दूर होता है और साथ ही साथ दमा के नए नए रोगियों को भी बहुत लाभ पहुंचता है। बाकी एक और औषधि है जिससे आप दमे के रोग को पूरी तरह से खत्म कर पाएंगे। उसका नाम है चिड़चिटा। अपामार्ग भी इसे बोलते हैं। लगभग आधा मिलीलीटर अपामार्ग का रस शहद में मिलाकर 4 चम्मच पानी के साथ भोजन के साथ सेवन करने से गले व फेफड़े में जमा कफ निकलता है और दमा ठीक होता है। चिड़चिटा की जड़ को सुखाकर चूर्ण बना लें। ये चूर्ण लगभग आधा ग्राम की मात्रा में शहद के साथ खाने से श्वास रोग दूर होते हैं। ध्यान रखिए कि चिड़चिटा की जड़ को निकालते समय इसकी जड़ में लोहा ना छूने पाए। अपमार्ग 1 किलो, बेरी की छाल 1 किलो, अमरूद के रस के पत्ते 1 किलो, गुड़ 2 किलो, ज्वार 50 ग्राम, सज्जी खार लगभग 50 ग्राम और नौसादा लगभग 125 ग्राम। इन सभी को मिलाकर आप रोजाना सुबह शाम खाएं। इससे भी आपके दमे रोग में बहुत जल्दी आराम पहुंचेगा। इसके अलावा एक और उपाय है। लगभग 1 ग्राम अदरक के रस को 1 चम्मच पानी के साथ सुबह शाम लेने से दमा व श्वास रोग ठीक होते हैं। अदरक के रस में शहद मिलाकर खाने से सभी प्रकार के श्वास रोग, खांसी, जुकाम तथा अरुचि आदि ठीक होते हैं। अदरक के रस में कस्तूरी मिलाकर सेवन करने से श्वास रोग ठीक होता है, क्योंकि अदरक हमारे फेफड़ों में जमे कफ को काटती है और श्वास को लेने और छोड़ने में हमारी एकदम सही मदद करती है। अस्थमा के रोग में घरेलू उपचार से जो लाभ मिलता है
उस पर बना ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि आपका एक शेयर भी किसी ज़रूरतमंद तक सही जानकारी पहुंचाता है। और अंत में आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें, जिससे आप आने वाली और भी नई नई जानकारी और औषधियों से जुड़े रहें। धन्यवाद।